अस्सलाम वालेकुम। सुनाएं क्या हाल है। अच्छा, ये पीपीआर की फिटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। ये किचन था, ये पहला वाशरूम है, इधर सीट का पॉइंट है, ये सामने शावर का पॉइंट है, आगे बेसन की पॉइंट है। और ये हमारा दूसरा वाशरूम है, ये इधर बेसन की पॉइंट है, साथ ये शावर के साथ ही इंडियन सीट के और उसके साथ इंग्लिश सीट है, दोनों सीटें इधर हैं। ये अपनी ये बाहर ये तो ब्रेकर है, लाइव ही है तो कौन नहीं। गर्म और ठंडी टूटी का पॉइंट है। ये आगे तीसरा वाशरूम आ गया। यहाँ इंडियन सीट का पॉइंट है और ये शावर का पॉइंट आ गया और साथ बेसन का पॉइंट है।